सो हाय गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप अपने बैंडी कैम स्क्रीन रिकॉर्डर का जो ऑडियो या फिर कह सकते हैं माइक्रोफोन जो होता है उसे एनेबल कर सकते हैं। तो आई कैन गेस दैट आप लोगों ने बहुत सारे अब तक यूट्यूब वीडियो देख लिए होंगे जो कि इस चीज़ पर बेस्ड होंगे, लेकिन आपका अभी तक कोई भी वर्क नहीं किया होगा। बेसिकली मैंने भी ऐसे ही किया था, बट कोई भी चीज़ वर्क नहीं की। और इसमें उनकी भी गलती नहीं है, वो तो अपनी बेसिक सेटिंग बता रहे थे, उनका काम कर रहा था एंड वो अपनी बेसिक सेटिंग बता रहे थे, तो वो उस चीज़ को लेना ही देना नहीं था। जो एक्चुअली मेरे लिए जिस चीज़ ने काम किया वो था, जो चीज़ मैंने फिगर आउट किया कि भाई मेरे डिवाइस में क्या दिक्कत है। तो आप भी ऐसे करें, अपना डिवाइस को एक बार जो है मतलब एनालाइज करें कि भाई क्या दिक्कत आ सकती है। तो यहाँ पे मैंने जो है वो प्रॉब्लम ढूंढ ली है। तो मैं जानती हूँ कि 99% जो लोग होंगे उनमें यही सेम प्रॉब्लम होने वाली होगी। तो आप अगर न्यू यूज़र हो बैंडी कैम के और आपको समझ में नहीं आ रहा भाई मेरा ऑडियो क्यों नहीं रिकॉर्ड हो रहा, तो भाई आप सही जगह पे हो। यहाँ पे जो आप देख सकते हो ये चीज़, ये बैंडी कैम से कोई भी लेना देना नहीं है इस चीज़ का। और यहाँ पे आपको बेसिकली करना क्या है कि सबसे पहले आपको यहाँ जो सेटिंग का, यहाँ पे ये जो स्टार्ट का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको जाना है। एंड स्टार्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे सेटिंग का जो ऑप्शन दिख रहा है ना उस पर क्लिक कर देना है। एंड सेटिंग का ऑप्शन क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है आपको शो होगा वो होगा सिस्टम का, जिसके अंदर साउंड आता है, ठीक है। तो आपको यहीं पे क्लिक कर देना है सिस्टम वाले पे। एंड यहाँ पे जो है आपको एक मेनू बार शो होगा, यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन साउंड का मिलेगा, तो आपको इस सेकेंड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे जो है बहुत सारी सेटिंग मिल जाएगी साउंड से रिलेटेड। जो फर्स्ट वाली हमारी जो सेटिंग होने वाली है वो जो है आउटपुट डिवाइस की सेटिंग है, यानी कि जो इंटरनल वॉइस आती है ना वीडियो वगैरह देखते समय, या जो इंटरनल वॉइस आती है हमारे लैपटॉप से हम लोग जब कोई भी चीज़ देखते हैं तो वो वॉइस होती है। एंड यहाँ पे आप जो है, मैं चाहती हूँ यहाँ पे आप सब लोग यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पर ओवर हियर यहाँ पे क्लिक करके आप सोचोगे इसको जल्दी से माइक्रोफोन पे सेट करना है। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, डिफ़ॉल्ट सेट है, ये पूरा सही है। तो इसे आप टच भी ना करें। पता चला एक चीज़ ठीक करने बैठे दूसरी ख़राब करके बैठ गए, तो इस चीज़ को टच नहीं करना है आपने। और उसके बाद जो है आप यहाँ सेकंड ऑप्शन पे आ जाना है, इनपुट पे। तो इनपुट पे यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे अभी कोई चीज़ लाइन जैसी जो है हिल डुल रही है। तो ये जो है आप जब आप यहाँ पे ऑन करोगे अपना, तो यहाँ पे हिल डुल नहीं रही होगी, बिकॉज मैं अपना ठीक कर चुकी हूँ ऑलरेडी। एंड यहाँ पे माइक्रोफोन जो है सेट है, इसके आगे जो वर्ड लिखा है वो मैं पढ़ नहीं पा रही। एंड इसके बाद जो है आपको जो है यहाँ पे माइक्रोफोन सेट है, इसके बाद आपको जो है यहाँ पे टेस्ट योर माइक्रोफोन पे क्लिक करना है, लेकिन आपका क्लिक करने पे कुछ नहीं होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे ट्रबल शूट पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं अपने डिवाइस में ऑलरेडी पूरा सेट कर चुकी हूँ। एंड इनफैक्ट मैं अभी बैंडी कैम की एक न्यू यूज़र हूँ और ये इनफैक्ट मेरा फर्स्ट वीडियो है। तो यहाँ पे मैं ट्रबल शूट करके ही अब रिकॉर्ड कर पा रही हूँ ये वॉइस। तो यहाँ पे आपको ट्रबल शूट पे क्लिक कर देना है। एंड सिंपली ट्रबल शूट पे क्लिक करने के बाद ये डिटेक्ट करना शुरू कर देगा कि आपके इनपुट माइक्रोफोन में क्या प्रॉब्लम आ रही है, कि आपका जो इनपुट माइक्रोफोन से जो वॉइस आ रही है, ऑडियो आ रही है, वो रिकॉर्ड क्यों नहीं हो रही है भाई। तो यहाँ पे जो ये मेन बात तो ये है कि यहाँ जो प्रॉब्लम ये डिटेक्ट करेगा उसे ये सॉल्व भी कर देगा। यानी कि आपको कुछ भी दिक्कत नहीं, आपको ट्रबल शूट पर क्लिक कर देना ऑटोमेटिकली। यही माइक्रोसॉफ्ट की एक खास बात है कि ये इतना अच्छा है कि आपका दिक्कत भी बता देगा एंड उसे खुद ब खुद सॉल्व भी कर देगा। आपको कोई दिक्कत लेने की, झंझट लेने की जरूरत नहीं है, ट्रबल शूट पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद जो है आप देख सकते हो कि भाई मैं तो अपना और पहले ही स्कैन कर चुकी हूँ, तो भाई मैं तो गरीब हूँ, मैं ऑलरेडी जो है अपना सही कर चुकी हूँ और मैं आप लोगों के लिए फिर से अपना ख़राब करके सही नहीं कर सकती हूँ। तो इसके लिए और मेरे पास और पैसे हैं भी नहीं कि मैं दूसरा लैपटॉप खरीदूँ और उसके बाद आपको शो करूँ। तो यहाँ पे ज़्यादा बकवास ना करते हुए मैं स्क्रीन को ऑफ करने वाली हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा ट्रबल शूटिंग कुडंट आइडेंटिफाई अ प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो गिव फीडबैक ऑन दिस ट्रबल शूटर, तो यहाँ पे आप मेक श्योर कि आपका यहाँ पे जो भी जो है प्रॉब्लम होगी माइक्रोफोन से रिलेटेड, वो यहाँ पे वो डिटेक्ट कर लेगा एंड उसे सॉल्व भी कर देगा। तो यहाँ मेक श्योर कि आप इसको अच्छा फीडबैक देते हो, बिकॉज यार ये डिजर्व करता है जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करे। मेक श्योर आप लाइक भी नहीं करते हो वीडियोज़ जो आपको हेल्प करते हैं। तो ये बात है। बाकी मैं ऐसा नहीं कह रही कि मेरे वीडियो को लाइक करना, बट ठीक है, इट्स ओके, नेवर माइंड। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपका ये सॉल्व हो जाएगा। एंड इसके बाद एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट वो ये है कि प्लीज़ जो ऑडियो है उसको जब आप चेक करने जाए वीडियो को बैंडी कैम से रिकॉर्ड करने के बाद, तो प्लीज़ मेक श्योर कि जो आपने माइक्रोफोन प्लग इन किया है, जिन जिन लोगों ने एक्सटीरियर माइक्रोफोन को यूज़ किया जिसे आप माइक भी कहते हो, तो उसको हटा लेना भाई। क्योंकि प्लग इन अगर होगा कोई भी माइक्रोफोन तो कहाँ से आवाज़ आएगी, म्यूट ही तो होगी ना। तो उसको हटा लेना चेक करते समय। एंड सेकेंडली अब
जो और यूट्यूब वीडियोस में आपने देखा होगा कुछ सेटिंग, वो भी मैं बेसिक बता देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे कुछ भाई लोग हो सकता है नए हो, तो उन लोग के लिए बताना ज़रूरी है। तो इसको मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ यहाँ पे आपको क्या करना है। बेसिक सेटिंग है, जो लोग देख चुके हैं वो स्किप कर दें, एंड स्किप क्या कर दें, वीडियो बंद कर दें। तो इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग में आ जाना है। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो बैंडिकैम मैंने ओपन किया, उसके बाद यहाँ पे वीडियो पे है, मैं आ गई हूँ यहाँ पे, वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद वीडियो पे आने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। इस सेटिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, और इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक रिकॉर्ड साउंड करके यहाँ पे साउंड का ऑप्शन आ रहा है, और उसकी सेटिंग में यहाँ पे आपको मिल जाता है रिकॉर्ड साउंड का ऑप्शन। मेक श्योर कि आप इसको टिक करते हैं, एंड यहाँ पे सेव ऑडियो ट्रैक्स फाइल रिकॉर्डिंग। तो यहाँ पे जो ऑडियो आप रिकॉर्ड कर रहे हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ, वो अलग जो है सेव होगा आपके उसमें। तो अगर आपको अलग से सेव करना है, अलग कोई एडिट वगैरह करना है, तो आप यहाँ पे इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ द लोग जो है इसको नहीं टिक करते, तो आप भी मत टिक करना। एंड यहाँ पे प्राइमरी साउंड डिवाइस जो है, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको अपना माइक्रोफोन चूज करना है, ठीक है। माइक्रोफोन यहाँ पे 2-3 ऑप्शन आ रहा है, आपको माइक्रोफोन इसमें से चूज़ करना है। एंड उसके बाद जो ये जो वॉल्यूम का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपको 100 पे कर देना है, 80 पे कर देना है, उससे कम नहीं करना। उसके बाद जो है यहाँ पे सेकंड आपको ऑप्शन मिल रहा है सेकेंडरी साउंड डिवाइस का। तो भाई ये बेसिकली है क्या, ये जो है यहाँ पे जो आपके स्पीकर या फिर जो क्लिक वगैरह साउंड होता है, और मतलब इनसाइड जो स्क्रीन की आपकी आवाज़ है उसको रिकॉर्ड करने के लिए, तो यहाँ पे आपको डिसेबल भी कर सकते हो। बट डिसेबल करोगे तो ये दिक्कत आ जाती है कि जो कर्सर की जो पॉइंटर की आवाज़ होती है, जो ऑडियो होता है, वो भी नहीं आता। तो यहाँ पे आप जो है रिकमेंडेड ये है मेरी तरफ से कि आप जो है यहाँ पे तो स्पीकर वाला चूज़ करो, और इसके आगे है वो मैं फिर से नहीं पढ़ पा रही। तो यहाँ पे जो है आपको उसको जो है फिर से सही कर लेना है, एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो बस इतनी सेटिंग करने के बाद आपका डेफिनेटली ठीक हो जाने वाला है जो भी ऑडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम थी बैंडिकैम की। तो दैट इज़ इट फॉर टुडे गाइस। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेक श्योर यू सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक दिस वीडियो, एंड बाय।